दोस्तों, क्या आपके बच्चे को खांसी हो रही है? बच्चा खांस खांस करके परेशान है। बच्चे को खांसते खांसते रात को नींद नहीं आती। तो आज मैं उसका सॉल्यूशन लेके आया हूँ। दोस्तों, इस सिरप का नाम है कोस्कोपिन पीडियाट्रिक सिरप। दोस्तों, इसको बायोलॉजिकल ई लिमिटेड कंपनी बनाती है, जिसका प्राइस 101 रुपये है। और इसके अंदर नोस्कापिन, सोडियम सिट्रेट और अमोनियम क्लोराइड होता है, जो कि आपके बच्चे की खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। इसकी एक दो खुराक से ही खांसी बिल्कुल बंद हो जाती है। दोस्तों, इसको 1 साल से 3 साल तक के बच्चे को 2.5 ml और 3 से 12 साल तक के बच्चे को 5 ml दे सकते हैं। इसको दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। दोस्तों, लेकिन ध्यान रहे कि इस सिरप को लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कर लें। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।